Unit 3 Nurturing Nature Neem Baba. Taken from Class 6, Subject English, Book Poorvi. Let us read. Amber returned from school and sat down in the shade of the neem tree in her courtyard. अंबर स्कूल से लौटकर अपने आंगन में नीम के पेड़ की छाया में बैठ गई. She felt that the tree was whispering to her. उसे लगा कि पेड़ उससे फुसफुसा रहा है. She looked at the tree and spoke to the tree. उसने पेड़ की ओर देखा और उससे बात करने लगी. First, Amber, Namaste. I am Amber. I would like to talk to you. May I? Amber, Namaste. मैं अंबर हूँ. मैं आपसे बात करना चाहती हूँ. क्या मैं बात कर सकती हूँ? Neem Baba. Sure. Dear Amber, I know you. You played in my shade in your childhood. You may call me Neem Baba. Neem Baba? ज़रूर प्रिय अंबर, मैं तुम्हें जानता हूँ. तुमने अपने बचपन में मेरी छाया में खेला है. तुम मुझे नीम बाबा कह सकती हो. अंबर, I have seen you almost everywhere. Please tell me something more about yourself. अंबर, मैंने तुम्हें लगभग हर जगह देखा है. कृपया मुझे अपने बारे में और कुछ बताओ. नीम बाबा, I am very old. I was born millions of years ago somewhere in North India or Myanmar. Soon, my family spread outside India. नीम बाबा, मैं बहुत पुराना हूँ. मैं करोड़ों साल पहले उत्तर भारत या म्यांमार में कहीं जन्मा था. जल्द ही मेरा परिवार भारत के बाहर फैल गया. अंबर, आउटसाइड इंडिया? वेयर एल्स कैन नीम बी फाउंड? अंबर, भारत के बाहर नीम और कहाँ पाया जा सकता है? नीम बाबा, My family can be found in many Asian and African countries and even in some parts of America. नीम बाबा, मेरा परिवार कई एशियाई और अफ्रीकी देशों में और यहाँ तक कि कुछ अमेरिकी हिस्सों में भी पाया जा सकता है. अंबर, That's wonderful. Who gave you your name? अंबर, यह तो अद्भुत है. तुम्हारा नाम किसने दिया? नीम बाबा, The story of my name is very thought-provoking. I was born in India and given Sanskrit names such as Arishta, the one who cures diseases, Nimba, and Nimbaka. The name Neem is given by the Iranians. नीम बाबा, मेरे नाम की कहानी बहुत विचार उत्तेजक है. मेरा जन्म भारत में हुआ था और मुझे संस्कृत नाम जैसे अरिष्ट, जो बीमारियों को ठीक करता है, निम्ब और निम्बका दिए गए थे. नीम नाम ईरानियों द्वारा दिया गया है. वर्ड मीनिंग थॉट प्रोवोकिंग, मीनिंग इंटरेस्टिंग. अंबर, रियली? अंबर, सचमुच? नीम बाबा, यस. इन हिंदी माई नेम इज निम. इन इंडिया आई हैव अदर नेम्स, निम, लिम्बा, निमोरी, निम्बा मोंद, निम्बे एंड नीमो. नीम बाबा, हाँ, हिंदी में मेरा नाम निम्ब है. भारत में मुझे निम, लिम्बा, निमोरी, निम्बा मोंड, निम्बे और नीमो भी कहा जाता है. अंबर, यू आर सो वेल नोन. डेट इज़ वंडरफुल. अंबर, तुम इतने प्रसिद्ध हो, यह तो अद्भुत है. नीम बाबा, डियर अंबर, वी बिकम वेल नोन फॉर वट वी डू. नीम बाबा, प्रिय अंबर, हम अपने काम के लिए प्रसिद्ध होते हैं. पीपल फाइंड अस यूजफुल एंड डेट इज़ वाई दे नो अस. लोग हमें उपयोगी पाते हैं और इसलिए वे हमें जानते हैं. Scientists call us bitter grace of God, nature's gift to man, and cleanliness parting tree. Some even call us magic tree and the tree of the 20th century. वैज्ञानिक हमें ईश्वर की कड़वी कृपा, प्रकृति का उपहार और स्वच्छता प्रदान करने वाला पेड़ कहते हैं. कुछ हमें जादुई पेड़ और 20वीं सदी का पेड़ भी कहते हैं. वर्ड मीनिंग ग्रेस, मीनिंग ब्लेसिंग. सेकेंड, अंबर, I know that people clean teeth with your twigs and protect clothes with your leaves. अंबर, मुझे पता है कि लोग तुम्हारी टहनियों से दांत साफ करते हैं और तुम्हारी पत्तियों से कपड़ों की रक्षा करते हैं. Some time back, when my brother had measles, the doctor told us to put neem leaves on his bed and make him lie down on them. Can you explain why? कुछ समय पहले जब मेरे भाई को मीजल्स हुआ था, तो डॉक्टर ने हमें उसके बिस्तर पर नीम की पत्तियां रखने और उसे उन पर लिटाने के लिए कहा था. क्या तुम समझा सकते हो क्यों? नीम बाबा,
The doctors know that neem leaves have chemical properties that destroy germs. नीम बाबा, डॉक्टर जानते हैं कि नीम की पत्तियों में रासायनिक गुण होते हैं जो कीटाणुओं को नष्ट करते हैं। मीजल्स कॉज इचिंग ऑल ओवर द बॉडी। मीजल्स पूरे शरीर में खुजली करता है। नीम लीव्स गिव कंफर्ट एंड डू नॉट अलाउ जर्म्स टू ब्रीड। नीम की पत्तियां आराम देती हैं और कीटाणुओं को पनपने नहीं देती। नीम लीव्स, bark, flowers, fruits, and even roots can be used to make medicines to cure many diseases. नीम की पत्तियां, छाल, फूल, फल और यहाँ तक कि जड़ें भी कई बीमारियों के इलाज के लिए दवाएं बनाने में उपयोग की जा सकती हैं। वर्ड मीनिंग्स: twigs meaning small thin branches, measles meaning disease with fever and red spots on skin, itching meaning feeling the need to scratch, breed meaning grow. Amber, yes, I once had a cough and I could not breathe properly. अम्बा, हाँ, एक बार मुझे खांसी थी और मैं ठीक से सांस नहीं ले पा रही थी। My grandmother cured me with a medicine made from neem bark. मेरी दादी ने मुझे नीम की छाल से बनी दवा से ठीक किया। And when my father had itching in the eyes, she prepared a kajal from neem flowers which cured him. और जब मेरे पिताजी की आंखों में खुजली हो रही थी तो उन्होंने नीम के फूलों से काजल बनाया जिससे उन्हें आराम मिला। नीम बाबा, ओ लिटिल अंबर, यू नो सो मच। नीम बाबा, ओ प्यारी अंबर, तुम बहुत कुछ जानती हो। रिमेंबर, दीज रेमेडीज आर टू बी यूज्ड ओनली बाय पीपल हु आर वेल ट्रेन्ड एंड हैव अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस। याद रखना, ये उपचार केवल उन्हीं लोगों द्वारा उपयोग किए जाने चाहिए जो अच्छी तरह से प्रशिक्षित हों और जिनके पास बहुत अनुभव हो। अंबर, yes I will. Tell me Neem Baba, is there any use of neem for the farmers? अंबर, हाँ मैं याद रखूंगी। नीम बाबा, क्या किसानों के लिए नीम का कोई उपयोग है? नीम बाबा, yes. If the powder of neem seeds is mixed in water and sprayed on plants and trees, then locusts don't eat them. नीम बाबा, हाँ, अगर नीम के बीजों का पाउडर पानी में मिलाकर पौधों और पेड़ों पर छिड़का जाए तो टिड्डे उन्हें नहीं खाते। If it is used in rice fields where water remains standing, it stops mosquito breeding and helps to increase crop yield. अगर इसे धान के खेतों में जहां पानी जमा रहता है उपयोग किया जाए तो यह मच्छरों के प्रजनन को रोकता है और फसल की उपज बढ़ाने में मदद करता है। It also saves the crop from termites, which eats roots of the crop, and it also stops breeding of other insects that eat crops. यह फसल को दीमक से भी बचाता है जो फसल की जड़ों को खाते हैं और यह अन्य कीड़ों के प्रजनन को भी रोकता है जो फसलों को खाते हैं। वर्ड मीनिंग: लोकस्ट मीनिंग फ्लाइंग इंसेक्ट्स दैट डैमेज क्रॉप्स, टर्माइट्स मीनिंग इंसेक्ट्स दैट डैमेज वुड एंड बिल्डिंग्स, स्टैग्नेंट मीनिंग नॉट फ्लोइंग। Amber, that means if we put the powder of neem seeds in stagnant water around our homes, mosquitoes won't breed in them. This must be a cost-effective method to stop mosquitoes from breeding. Please tell me other uses of neem in our daily life. अंबर, इसका मतलब है अगर हम अपने घरों के आसपास रुके हुए पानी में नीम के बीज का पाउडर डालें तो मच्छर उसमें प्रजनन नहीं करेंगे। यह मच्छरों के प्रजनन को रोकने का एक सस्ता तरीका होना चाहिए। कृपया मुझे हमारे दैनिक जीवन में नीम के अन्य उपयोगों के बारे में बताएं। नीम बाबा, ऑफ कोर्स, पीपल सेव देयर स्टोर्ड ग्रेन्स फ्रॉम इंसेक्ट्स बाय एडिंग नीम सीड पाउडर टू देम। नीम बाबा, बिल्कुल, लोग अपने संग्रहित अनाज को कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नीम के बीज का पाउडर मिलाते हैं। नीम ऑयल इज ऑल्सो यूज्ड टू मेक सोप्स एंड टूथपेस्ट। नीम का तेल साबुन और टूथपेस्ट बनाने में भी उपयोग होता है। फर्नीचर मेड फ्रॉम नीम वुड इज नॉट ईटन बाय टर्माइट्स। नीम की लकड़ी से बने फर्नीचर को दीमक नहीं खाते। नीम ऑल्सो प्योरीफाइज द एयर। देयर आर मैनी क्वालिटीज येट टू बी डिस्कवर्ड। विल यू डिस्कवर देम व्हेन यू ग्रो अप? नीम हवा को भी शुद्ध करता है। ऐसी कई और खूबियां हैं जो अभी तक खोजी जानी बाकी हैं। क्या तुम इन्हें बड़ा होकर खोजोगी? अंबर, yes Neem Baba, I will. Thank you for your time today. अंबर, हाँ नीम बाबा, मैं खोजूंगी। आज के समय के लिए धन्यवाद। नीम बाबा, bless you my child. नीम बाबा, आशीर्वाद मेरे बच्चे। Adapted from नीम बाबा,
by S.I. Faruqi. Word meanings: cost effective, meaning good outcome in least amount of resources. Purifies, meaning removes harmful particles. Friends, our chapter is complete. Thank you for watching.